यह लड़का स्कूल से घर जा रहा था कि तभी इसकी नजर रस्सी से बंधे इस कुत्ते पर पड़ती है। यह जल्दी से घर जाकर अपनी माँ के साथ आता है और इस कुत्ते को अपने घर ले जाता है, जिसके बाद ये इसे नहलाकर अपने साथ रख लेता है। एक दिन जब यह डॉल से अपने कुत्ते को खिला रहा था, तभी डॉल को फेंकते समय यह छत पर अटक जाती है, जिसे उतारते समय इसका पैर सीढ़ी से फिसलता है और गिरकर यह बेहोश हो जाता है। कई साल बीतने के बाद जब यह पूरी तरह से ठीक हो जाता है, तो यही गेम एक बार फिर अपने कुत्ते के साथ खेलता है। इस बार यह डॉल को फेंकता तो है, लेकिन कुत्ता डॉल को लेने नहीं जाता। अब आप हमें कमेंट करके बताइए आखिर क्यों कुत्ता डॉल को लेने नहीं गया।